ये सोफिया गार्डन कार्डिफ के मनाजिर हैं और पाकिस्तान टीम यहाँ पे प्रैक्टिस कर रही है। रिजवान इस वक्त जो है वो इस वक्त ड्रिल्स कर रहे हैं और रिजवान जो है उनको पावर हिटिंग प्रैक्टिस कराई जा रही है। गैरी क्रिस्टन पाकिस्तान टीम के हेड कोच इस वक्त रिजवान को पावर हिटिंग प्रैक्टिस करा रहे हैं और ये शॉट जो है बाउंड्री तक नहीं पहुंचा। और जहाँ दूसरी तरफ इफ्तिखार अहमद को वहाब रियाज जो हैं वो पाकिस्तानी टीम के असिस्टेंट कोच कह सकते हैं आप, या वैसे तो सीनियर मैनेजर हैं। वहाब रियाज खुद बॉलिंग पर पहुंचा है। नसीम शाह अब गेंद करेंगे इफ्तिखार अहमद को। सोफिया गार्डन के नेट्स के अंदर ये एक्सक्लूसिव मनाजिर पाकिस्तान क्रिकेट टीम की ट्रेनिंग के और पाकिस्तानी टीम के हेड कोच गैरी क्रिस्टन इस वक्त मोहम्मद रिजवान को पावर हिटिंग प्रैक्टिस करा रहे हैं। और ये सोफिया गार्डन के मनाजिर हैं। यहाँ पर पाकिस्तान ने तीसरा T20 मैच खेलना है और सैम अयूब को पर भी नेट्स क्लब के बॉलर्स बुलाए गए हैं जो कि यहाँ लोकल कार्डिफ के बॉयज़ हैं। सैम अयूब को नेट के अंदर प्रैक्टिस करवा रहे हैं और सैम अयूब भी अपने बैटिंग के रिफ्लेक्सेस को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। नसीम शाह दूसरी तरफ इस वक्त बॉल कर रहे हैं और इमाद वसीम यहाँ मौजूद हैं, वहाब रियाज मौजूद हैं और अज़हर महमूद भी आपको दिखाई दे रहे हैं। और जबकि इफ्तिखार को नेट में बैटिंग प्रैक्टिस भी कराई जा रही है। एज निकला और इधर से सैम अयूब के बाद अब आज़म खान बैटिंग पे जा रहे हैं। नेट प्रैक्टिस और नेट के बॉलर्स जो हैं आज़म को भी ट्रेनिंग करवाने आए हैं। रिजवान को गैरी क्रिस्टन इस वक्त पावर हिटिंग प्रैक्टिस करा रहे हैं और रिजवान का शॉट बहुत अच्छा। सो पाकिस्तानी टीम T20 सीरीज़ के तीसरे मैच के लिए अपनी पूरी एफर्ट और अपनी पूरी जान लगा रही है तैयारियों में और मकसद यही है कि अपनी जो खामियां हैं उसको ठीक किया जाए। ये देखिए आज़म खान जो है वो इस वक्त ट्रेनिंग कर रहे हैं बैटिंग की। इफ्तिखार इस साइड पे बैटिंग प्रैक्टिस इफ्तिखार कर रहे हैं। आज़म को नेट बॉलर्स बॉलिंग करवा रहे हैं। रिजवान इस वक्त पावर हिटिंग के लिए यहाँ ग्राउंड में मौजूद हैं। सो ये मनाजिर आपने देखे हैं कि सोफिया गार्डन में तीसरे T20 के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम नसीम शाह इस वक्त गेंद कर रहे हैं इफ्तिखार को। वहाब रियाज भी मौजूद हैं और आज़म खान को इस वक्त नेट्स के अंदर प्रैक्टिस करी जा रही है और आज़म नेट के प्रैक्टिस बॉलर्स के सामने भी मिस कर गए। रिजवान पावर हिटिंग में बिजी। रिजवान एक बिजी क्रिकेटर हैं और हर वक्त एफर्ट करते रहते हैं। इधर से आपको हमने दिखाया है कि गैरी क्रिस्टन जो है वो इस वक्त रिजवान को शॉट रिजवान का। नसीम शाह एक बार फिर इफ्तिखार ने ऊपर उठा दी और कैच आउट हो गए इफ्तिखार। इमाद वसीम भी मौजूद हैं और शादाब इस साइड पे ट्रेनिंग कर रहे हैं बॉलिंग की। 55 रन पड़े थे दूसरे T20 में शादाब को और शादाब की परफॉर्मेंस भी जो है उससे भी फैंस उदास और मायूस हैं। सो वहाब रियाज